अस्सलाम वालेकुम। आज आपको हम टी एक्स प्रोडक्ट का ऑयल चेंज दिखा रहे हैं और हमारे चैनल पे आपको इंशाल्लाह बाकी गाड़ी के मतलब भी जो है ना मेंटेनेंस आपको मिलेगी। गाड़ी का ऑयल चेंज, जो ऑयल डलेगा, जो फिल्टर डलेगा, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह। और ये फ़िलहाल प्रोडक्ट ऑयल चेंज हो रहा है। जो भी गाड़ी होगी इंशाल्लाह हम आपको दिखाएंगे, उसका ऑयल फिल्टर, एयर फिल्टर क्लीनिंग, ऑयल बताएंगे जो ऑयल डलेगा। और इंशाल्लाह आपको हर वीडियोस हमारी चैनल पे मिलेगी। आप लाजमी शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।